इंस्टाग्राम, इसी की वजह से कुछ लोगों का तो काम ही चल रहा है। I'm a maniac, मैं तो बच के रही नहीं, I'm a maniac। दीदिया के देवरा चढ़ौले बाटे नजरी, दीदिया के देवरा चढ़ौले बाटे नजरी, चोली के चिजुइया चिखल चाहे जबरी। नहीं, अगर इसको रील ही बनाना था तो आधे कपड़े क्यों पहन लेते हैं, पूरे कपड़े पहनने चाहिए। इन लोगों को रील बनाने के लिए कपड़े क्या जरूरत है, पूरे ही नंगे हो जाए, जब दिखाना है तो पूरे अच्छे से दिखा दो।